क्या आपको बैठे बैठे या चलने पे सांस की दिक्कत महसूस होती है, या आप सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो आपका सांस फूल जाता है? तो आप इसके लिए एक चेस्ट स्पेशलिस्ट को दिखाएं और अपनी चेस्ट का इवैल्यूएशन करवाएं, जिसमें हम एक टेस्ट करते हैं जिसको हम स्पायरोमेट्री कहते हैं। वो आपके लंग्स की कैपेसिटी का पता करता है और बीमारी क्या है। या तो ये अस्थमा हो सकता है, या ये फेफड़ों की श्रिंकेज भी हो सकती है। आप स्पायरोमेट्री करवा के चेस्ट स्पेशलिस्ट से अपना इस बीमारी का इलाज करवाएं, ताकि आपकी रोजमर्रा की जिंदगी में सांस की दिक्कत आपको परेशान ना करे। धन्यवाद।